Hey guys, today we are gonna unbox the Logitech wireless keyboard and its model is MK235 and we are gonna go ahead and see its features. And I wanted this wireless keyboard personally because I'm pretty much fascinated about these wireless keyboards, so finally bought it. Okay, so let's go ahead and discuss its features. So the box contents, it has a wireless keyboard. Here it has a wireless keyboard, a wireless dongle, or you can say a receiver, and a mouse. It also contains AA batteries, or दो AAA batteries भी है इसमें. And the features of this are, it has 10 meters of range, connectivity range. So if you take your keyboard and mouse 10 meters away from your computer or your PC, it's going to work. And its battery can last up to 36 months. Can you imagine? 3 years. It has low profile keys, एडजस्टेबल कीबोर्ड हाइट. एडजस्टेबल कीबोर्ड हाइट इसका मतलब ये है कि कीबोर्ड को आप थोड़ा ऊंचा भी रख सकते हैं अपने हिसाब से. और यहाँ पे लिखा हुआ है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज वायरलेस पे काम करता है. इसमें नैनो यूएसबी रिसीवर है जिसकी मैं बात कर रहा था. यही है हमारा नैनो यूएसबी रिसीवर. और हमें जो माउस है आपको उसमें ऑन या ऑफ करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, पर आपको कीबोर्ड में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिलता है. और दोनों के दोनों 10 मीटर्स का उनका रेंज है. अभी हम इसको अनबॉक्स करते हैं, पर उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये किसके किसके साथ कंपैटिबल है. सो इट्स कंपैटिबल विथ विंडोज़ 10, विंडोज़ 8, विंडोज़ 7 एंड लिनक्स. So many varieties are there and it's a pretty good one. Okay, so here as we can see we got a dongle, 2 batteries and our keyboard and mouse. तो चलिए निकालते हैं. हमें इन बैटरीज को अपने वायरलेस कीबोर्ड और वायरलेस माउस में डालना पड़ेगा. तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कि इसमें क्या डालना है. आई गेस हमें, हाँ, कीबोर्ड में हमें ये 2 AAA बैटरीज डालनी है और माउस में हमें एक AA बैटरी डालनी है. यहाँ पे है हमारा कीबोर्ड, आई मीन सॉरी माउस. बहुत ही छोटा सा है, मेरे पूरे हाथ में आ जाता है. इसे निकाल दिया. देख सकते हैं ये है हमारा कुछ माउस. इस तरीके से दिखता है. और इसके नीचे वाले पार्ट में अगर हम जाएंगे तो हमें नीचे वाले पार्ट में एक ऑन और ऑफ का स्विच मिल जाता है. और नीचे बैटरीज को रिप्लेस करने का भी एक कंपार्टमेंट मिल जाता है जिससे आप बैटरी में डाल सकते हैं. मैं आपको ये बाद में दिखाऊंगा, पर हम पहले इसका कीबोर्ड निकाल देते हैं. Wow guys, as we can see this is our keyboard. Pretty nice quality and good. यहाँ पे गाइज जो मैं आपको एडजस्टेबल हाइट के बारे में बता रहा था, यहाँ पे वो एडजस्टेबल हाइट्स का फीचर मिल जाता है. आपको क्या करना है, यहाँ पे जो क्लैंप है इसको ऊपर उठा देना है और आपका जो हाइट है वो थोड़ा बहुत इंक्रीज हो जाता है यहाँ पे. एंड इवन हियर वी गेट अ स्लॉट टू चेंज आवर बैटरीज. फ्रॉम हियर ओनली वी आर गोना पुट आवर बैटरीज. सो आई जस्ट रीड द मैनुअल. Yeah, in mouse we gotta put these AA batteries. So what you're gonna do is you are basically gonna pull this out. This thing is gonna come out and put the battery on.
Okay, so our mouse is ready to go. Now this keyboard निकल ही नहीं रहा है। यहाँ पे गाइज आपको पीछे एक स्लॉट मिल जाता है बैटरी इंसर्ट करने का, तो वो स्लॉट को मैंने निकाल दिया हूँ। अभी आपको जो 2 AAA की बैटरी मिली थी आपको वो यहाँ पे डाल देना है और इसको यहाँ पे डाल के इसे आप क्लोज कर दीजिए। इस तरफ से तो गाइज हमने बैटरी डाल चुके हैं। अभी मैं थोड़ा इसे इसके हाइट को इंक्रीज करके रख देता हूँ। ये हमारा कीबोर्ड और ये हमारा माउस। आपको बेसिकली क्या करना है, ये जो वायरलेस डोंगल है या हम कह सकते हैं रिसीवर है, ये प्लग एंड प्ले सपोर्ट करता है। तो आपको बस आपके लैपटॉप या पीसी में इसे प्लग इन कर देना है एंड यू आर ऑल सेट। आप इसे यूज़ कर सकते हैं उसके बाद। तो मैं आपको अपना लैपटॉप ला के दिखाता हूँ। गाइस देख सकते हैं मैं अपना लैपटॉप यहाँ पे ला चुका हूँ। आपको क्या करना है, ये वायरलेस जो डोंगल है, जो रिसीवर है, आपको इसके अंदर प्लग कर देना है। यहाँ से प्लग कर देता हूँ इसे। गाइस देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डोंगल को कनेक्ट कर चुका हूँ। और गाइस बाय डिफ़ॉल्ट आपको जो माउस मिलता है वो ऑफ स्टेट में मिलता है। तो यहाँ पे एक स्विच है, आपको क्या करना है, इसे ऑन कर देना है। तो अभी देख सकते हैं ये फंक्शन होना शुरू हो चुका है। देख सकते हैं मैं अभी YouTube खोलूँगा। देखा आपने गाइस, ये कीबोर्ड अच्छे से वर्क कर रहा है एकदम। मैं यहाँ पे कीबोर्ड से भी आपको कुछ भी लिख के दिखा देता हूँ। देखिए भाई गाइस कुछ भी वर्क कर रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको मेरे चैनल पे जाके मेरे को सब्सक्राइब कर देना है। यहाँ पे जाइए और मेरा चैनल आपको इस तरीके से मिलेगा। तो आपको सब्सक्राइब करके बेल बटन पे ऑल कर देना है। दैट्स ऑल यू गाइस गोटा डू। तो गाइस कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।